उसके टुकड़े उतारे गए, कुरान फेंका गया और कहा गया कि जब तक इसके ऊपर से चलोगी नहीं, तुम्हें अदालत में नहीं लेके जाया जाएगा, तुम्हें इसी तरह लेके जाया जाएगा, टुकड़े नहीं दिए जाएंगे। और जब चलने से इनकार किया तो मार के लहूलुहान और बेहोश कर दिया। उसने एक सवाल किया कि मेरी नहीं, कलामे पाक की बेहुरमती तो रुकवा दीजिए। कोई एक मुसलमान नहीं, क्या पूरे पूरे पाकिस्तान